बिहाइंड द व्हील सर्विस सेंटर में आपका स्वागत है। आज हम टाटा का स्टीरियो ठीक कर रहे हैं जिसके अंदर साउंड की प्रॉब्लम है। आज हम आपको इसकी साउंड ठीक करके दिखाएंगे और उसके बाद गाड़ी के अंदर प्ले करके भी दिखाएंगे। ये हमारा टाटा का सेट है, हरमन का सेट है जो टाटा की गाड़ी में लग के आता है। आज हम इसकी साउंड चालू करके दिखाएंगे। इसकी साउंड बिल्कुल बंद लगी, सेट ऑन हो रहा है, डिस्प्ले आ रहा है, सब कुछ है। 5 इंची की इसकी LCD है पर इसमें साउंड नहीं आ रही है। आज हम इसकी साउंड की IC चेंज करेंगे और उसके बाद गाड़ी में चला के देखेंगे कि ठीक चल रहा है या नहीं चल रहा है। बोर्ड हमने खोल लिया है, ये इसका मदरबोर्ड है। अब हम इसकी साउंड IC चेंज करेंगे जो कि यहाँ पर लग के आती है। तो आप वीडियो पे बने रहिए और देखिए कैसे इसकी साउंड ऑन होती है। ये हमने इसमें से निकाली है। अब हम रिप्लेस करके न्यू IC डाल रहे हैं, सेम नंबर। ये सेट हमने पूरा रेडी कर दिया है। अब इसको हम गाड़ी में चला के देखेंगे कि ये हमारा ठीक चल रहा है या नहीं चल रहा है। आइए हम लोग गाड़ी में चला के देखते हैं। ये देखिए हमने सेट लगा दिया है और इसमें साउंड बिल्कुल परफेक्ट आ रही है। अब बताओ कहाँ गई थी? हमसे स्टीरियो रिपेयर कराने के लिए संपर्क करें 9871580883। हमारा एड्रेस है रमेश नगर, नई दिल्ली, नियर लाल साईं मंदिर।